السلام علیکم جی, جیسے کہ آپ لوگ کو پتا ہے ہم لوگ انگلینڈ سیریز کے لیے جا رہے ہیں. تیار ہم لوگ کی پریپریشن تھی یہاں پر 10 دن کی, کافی اچھے انہوں نے تیاری کی ہے اور 1 ویک کیمپ ہے ہم لوگ کا ملیشیا میں. سو انگلینڈ از اے ویری چیلنجنگ ٹیم اور ڈیفینیٹلی 1 ڈیز ہم لوگ کے لیے امپورٹنٹ ہے چیمپئن شپ پوائنٹس کیری کرنے کے لیے اور جو کہ ہمارے ذہن میں ہیں. اور T20s ڈیفینیٹلی ورلڈ کپ ہے آگے, تو کوشش یہ کریں گے کہ ان کو ایک اچھی پریپریشن کے لیے اپنے ورلڈ کپ کے لیے بھی اسکواڈ کو تیار کریں. ڈیفینیٹلی کافی چیلنجنگ سیریز ہوگی ہمیں پتہ ہے, اور ہم لوگوں نے اس کے لیے کافی اچھی پریپریشن کی ہے. ہم لوگوں نے کافی جو فاسٹ بولرز ہیں لڑکوں کے, ان کو ہم نے کہلا اپنے آپ کو ٹف ٹائم دیا بیٹرس میں بھی اور بولرز نے بھی. سو میرے خیال سے اچھی ہم لوگ کی پریپریشن ہے اور ڈیفینیٹلی چیمپئن شپ کے پوائنٹس ہمیں پتہ ہے کہ ہم لوگ کے لیے اچھا فنش کرنا ٹاپ 4 میں کافی امپورٹنٹ ہے یہ پوائنٹس کو. اور ڈیفینیٹلی سنا کو مس کریں گے, اور جس طرح کی وہ پلیئر ہے اور جس طرح کا ان کا ٹیم میں کنٹریبیوشن رہا, اگر آپ دیکھیں گے وننگ جتنے ہم لوگ جیتے ہیں میچز, اس میں سنا کا بہت ہاتھ تھا. ڈیفینیٹلی ہم ان کو مس کریں گے اور آئی ہوپ شی کم بیک سون, اور ڈیفینیٹلی اس سیریز میں ہم ان کو مس کریں گے. دیکھیے بالکل ہم لوگ کا بھی جیسے بنگلہ دیش سیریز جہاں پر کھیلے تھے, میں نے ود ان ٹیم بہت زیادہ چینج دیکھا, کیونکہ ہوم گراؤنڈ میں کھیلا جو سپورٹ تھا, جو انرجی لیول تھا ٹیم کا, وہ بالکل ڈفرینٹ تھا. ڈیفینیٹلی ہم مس کرتے ہیں کہ ہم لوگ پاکستان میں کھیلیں, اور اگر بڑی ٹیمیں یہاں پر آئیں گی اور ہماری کرکٹ یہاں پر کھیلی جائے تو میرے خیال سے ایک اوور آل ایک ٹیم کی جو امپروومنٹ ہے پرفارمنس, میرے خیال سے وہ بہت زیادہ انہانس ہوگی. اور جس طرح کہ ہم لوگ کے ویسٹ انڈیز سیریز ہے, بنگلہ دیش سیریز یہ بہت سکسیزفل رہی ہے, تو آئی ہوپ کہ باقی کنٹریز پہ ضرور آئیں اور ہمیں ہیلپ کریں کہ انٹرنیشنل کرکٹ یہاں پر ریوائیو کرنے کے لیے. پچھلے 2 سال میں بہت زیادہ ڈیبیوز ہوئے ہیں وومنز ٹیم کے اندر, نسبتا نئی ٹیم ہے, ان کے ساتھ جا رہے ہیں, کتنا کمفرٹیبل ہوں گی اس ٹیم کے ساتھ انگلینڈ؟ دیکھیے ہم لوگ نے اس سیریز میں بھی ہمارے 4 یگسٹرز ہیں جو اپنے ساتھ ہم لے کے جا رہے ہیں, اور جس طرح کہ انہوں نے بنگلہ دیش میں پرفارمنس دی ہے اور ڈومیسٹک لیول میں پرفارم کرتے رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی ان کا ایک کانفیڈنس ہے, اور میرے خیال سے ہماری کمبینیشن بڑا اچھا وہ بیٹھ رہے ہیں. میرے خیال سے لڑکیوں میں جو آنے والی ان میں بہت ٹیلنٹ ہے, وہ بریو انف ہیں. میرے خیال سے وہ جتنی ان کو انٹرنیشنل کمپیٹیٹیو کرکٹ ملتی رہے گی, میرے خیال سے یہ بہت زیادہ امپروو کریں گے. دیکھیے یہ تو کوشچن بنتا نہیں, کیونکہ آپ لوگ کو پتا ہے کہ جس طرح کی وہ پلیئر ہیں اور کافی دیر سے وہ کھیل لیا, انہوں نے ہر سیریز کھیل لی ہے اور ہر ٹف ٹیم کا مقابلہ کیا, اور شی از اے فائٹر پلیئر, اور میرے خیال سے اس وقت ان کا جو انہوں نے ریسٹ لیا, ڈیفینیٹلی انہوں نے بہت سوچ سمجھ کے لیا ہوگا, اور ان کے ڈیسیجن کو رسپیکٹ کرنا چاہیے, اور آئی ایم ہوپنگ کہ وہ انشاءاللہ جلدی واپس آئیں گے. ایسا نہیں لگ رہا کہ اب ثنا میر کا ٹائم پورا ہو چکا ہے, اب ایک اہم سیریز ہے انگلینڈ کے خلاف, اس میں انہوں نے گیپ لے لیا, خود کو مطلب الگ کر لیا انگلینڈ کی سیریز سے. 15 سال سے وہ کرکٹ کھیل رہی ہیں, تو ایسے کیپٹن ایز اے سینئر پلیئر, آپ نہیں سمجھتی کہ ہر کھلاڑی کو ایک ریٹائرمنٹ کا ایک وقت ہوتا ہے, تو آپ ان کا وقت قریب آ چکا ہے؟ دیکھیے ڈیسیجن بالکل ان کا, اور ہمیں ضرور اس چیز کو رسپیکٹ کرنا چاہیے, اور میں نے وہی کہا کہ جس طرح ٹیم کی ریشو رہی ہے وننگ میں, ثنا کا بہت زیادہ ہاتھ رہا ہے اس میں, اور ڈیفینیٹلی وہ چیز جو ڈیسیجن کے بعد ہے, اس وقت ہم لوگ کو ثنا پہ چھوڑنا چاہیے جو وہ کرنا چاہتی ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی ٹیم ان کو ضرور مس کرے گی. اب اچھا کرتے ہیں اور چیمپئن شپ میں, اور اگر انڈیا کے پوائنٹس فارفٹ ہو جاتے ہیں تو ہم ٹاپ 4 میں آ جائیں گے, تو اس صورت حال کس طرح فارورڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیے بڑا امپورٹنٹ ہے, اور ہم لوگ کافی لک فارورڈ کر رہے ہیں سیریز کے لیے, کیونکہ ہم انڈرسٹینڈنگ ہے اس چیز کی اس ٹیم کے, ہم لوگ کو
ये मैचेस जीत के अपना पॉइंट टेबल में अच्छा फिनिश करना, क्योंकि हम लोग इंडिया के मैचेस को भी इतने ज़्यादा पॉइंट्स को इतना जहन में नहीं रख रहे, हम लोग खाली इस सीरीज़ को देख रहे हैं और जिस तरह की टीम की प्रेपरेशन है कोशिश यही करेंगे कि हम लोग विनिंग पॉइंट्स लें और अपने आप को अच्छा फिनिश करने दें। ख़ल से ये टोटल पीसीबी का डिसीजन था और एज प्लेयर मैंने इस चीज़ को रिस्पेक्ट किया और डेफिनेटली आई वाज कोई कंसल्टेशन नहीं थी, लेकिन मेरे ख़्याल से जो एज प्लेयर मैंने अपने आप को मोटिवेट इसी चीज़ से किया था कि मेरा काम खेलना है, बाकी चीज़ें मेरे हाथ में नहीं है, सो डिसीजन मैं रिस्पेक्ट ही कर सकती थी। देखिए सर, इकबाल की अच्छी चीज़ ये थी कि वो हमारे साथ टीम के साथ ही थे पहले भी और 6 मंथ से, सो उनको जो चीज़ें हम लोग कैरी कर रहे थे उनको मुश्किल नहीं उसको कैरी करने में, और वो टीम की फिलॉसफी और जो लड़कियों को जानते थे कि किस मेंटल लेवल पे हमने इन पर काम करना है, मेरे ख्याल चीज़ वो अच्छी और वो इम्पावर करते हैं प्लेयर्स को। टेक्टिकल साइड सर की स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी मुझे हेल्प करते हैं कैप्टनसी में, उनसे डिस्कस करती हूँ चीज़ों को, तो मेरे ख्याल से वो चीज़ काफ़ी अच्छी है और टीम काफ़ी कंफर्टेबल है उनके अंदर। 13 साल से फर्स्ट क्लास क्रिकेट, 13 साल से इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं, तमाम आईसीसी इवेंट्स खेले हैं आपने, आपको लगता है कि जो अगला वर्ल्ड टी20 होगा उसमें जो पाकिस्तान का स्क्वाड जाएगा वो अब तक जितनी भी इवेंट्स होंगे बेस्ट स्क्वाड होगा, जिससे लोगों की एक्सपेक्टेशन तमाम स्क्वाड से ज़्यादा वाबस्ता हो गई है? देखिए जिस तरह की पाकिस्तान टीम परफॉर्मेंसेस दे रही है पिछले 5 में, और हमें डेफिनेटली लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं कि इस वर्ल्ड कप में भी, और हमारी यही कोशिश है कि अगर आप लोग हम लोग का ग्रुप देखेंगे मेरे ख्याल से हम लोग ने उन टीम्स को बीट किया हुआ है पहले भी, और डेफिनेटली हम लोग वही चाहेंगे कि हम लोग फाइनल्स तक जाएं वर्ल्ड कप में, और मेरे ख्याल से लड़कियों ने काफ़ी अच्छी प्रेपरेशन की हुई है, और जिस तरह के हमारे पावर हिटिंग का मसला था लेकिन मेरे ख्याल से आलिया एडर मोनिदा हमारे पास हैं जो कि बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रही हैं, तो जिस तरह की यंगस्टर्स है रूपशा उन्होंने बड़ा अच्छा डेब्यू किया, फातिमा सना बड़ी अच्छी बॉलर है हमारे पास, तो मेरे ख्याल से एक कॉम्बिनेशन ऑफ यंगस्टर्स एंड सीनियर्स है हम लोग के पास, और कोशिश ये करेंगे कि अच्छा स्कोर जो है वर्ल्ड कप में। तो आखिरी मैच में उनको खिलाया नहीं गया जिसकी वजह से इतला दी है कि वो नाराज हुई और इस वजह से वो इस सीरीज से दस्तबरदार हुई, एक तो सवाल ये, दूसरा सवाल ये करना चाहूँगा कि इंडिया के साथ जो सीरीज थी अब जाहिर बात है वो आईसीसी उसको तय करेगी, आपको पॉइंट्स मिल जाएंगे, लेकिन क्या मैसेज देना चाहेंगी इंडिया को कि ठीक है पॉइंट्स तो आपको मिल जाते हैं लेकिन मैचेस होना चाहिए, क्रिकेट के मैदान आबाद होना चाहिए, सीरीज होनी चाहिए, वो कितना बड़ा नुकसान है और सना मीर वाला भी? लेकिन सना वाला आप मुझे ज़्यादा बेहद डिटेल में बता सकें क्या बात है, क्योंकि मुझे ऐसे नहीं पता, क्योंकि जो भी चीज़ें थी डेफिनेटली प्लेयर्स को पता था कि हम लोग किस 11 से जा रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, और बाकी इंडिया वाला जो है डेफिनेटली हम लोग खेलना चाहते हैं इंडिया के ख़िलाफ़, क्योंकि वो एक कम्पटिटिव टीम है और काफ़ी अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं और काफ़ी उन्होंने भी इम्प्रूव किया, तो हम चाहेंगे कि हम उनके ख़िलाफ़ खेलें, और मेरे ख्याल से पॉलिटिक्स को डेफिनेटली क्रिकेट में नहीं आना चाहिए, उसको सेपरेट रखना चाहिए। एक और सवाल पूछना चाहूँगा आपसे कि निदा डार ऑस्ट्रेलिया में खेलती रही है और बिग बैश का एक्सपीरियंस उनको हो गया, वो कितना काम आएगा और वो पाकिस्तान को कितनी हेल्प करेगा कि वुमेंस डे के मौके पर पाकिस्तान की टीम मेलबर्न में फाइनल खेल रही है? देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट था ये एक्सपोजर, क्योंकि हम लोग लैग कर रहे थे कि हम लोग बड़ी टीमों खिलाफ टॉप प्लेयर्स के खिलाफ बीच में खेलें उनके साथ, मेरे ख्याल से वो एक्सपोजर बहुत हेल्प करेगा टीम को आगे लेके जाने के लिए, और डेफिनेटली निदा आएगी वो एक्सपीरियंस को शेयर करेगी, और हम लोग को जैसे ऑस्ट्रेलिया में ही वर्ल्ड कप है और निदा से मेरी जितनी बात हुई है तो मेरे ख्याल से वो काफ़ी ज़्यादा उसने अपने आप को जो की पॉइंट्स उसने कैरी किए हैं और वही कहते हैं कि वो अपने आप को उसने एडजस्ट किया है और उसने की पॉइंट्स पिक किए हैं और डेफिनेटली वो हमें हेल्प करेंगे आगे वर्ल्ड कप में। बिस्मा, समझती नहीं कि गोल्डन चांस है इस टाइम कि आप पहले इंग्लैंड से खेलने जा रही हैं, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया 23 डेज जो है ना बिफोर द इवेंट जाएंगी, वहाँ पर वेस्ट इंडीज़ से ही खेलना है जो आपके ग्रुप में है, इंग्लैंड आपके ग्रुप में है, वेस्ट इंडीज़ आपके ग्रुप में है, जनूबी अफ्रीका को आप हरा चुके हैं, थाईलैंड बड़ा वीक ओपोनेंट है, तो गोल्डन चांस है आपके पास फाइनल फोर में पहुंचने का इस मरतबा के, एक बड़ा स्टेप होगा अगर आप फाइनल फोर में भी चले जाते हैं। मीनवाइल
जब सना वापस आएंगी तो अलम अमीन जैसे माजी में भी उनके साथ होता रहा है तो एक मरतबा फिर उन पर छुरी फिर जाएगी और वो बाहर हो जाएंगी, सना फिट हो जाएगी, तो ये भी थोड़ा सा होगा और कितना गोल्डन चांस है ये? देखिए बिल्कुल हमारे डेफिनेटली जहन में ये बात है कि हम लोग जो हमारे ग्रुप में टीम है हम उनको हरा चुके हैं और हमारे पास काफ़ी चांस अच्छा है और डेफिनेटली हम उस चीज़ को देख रहे हैं। और बाकी जहाँ तक अनम की बात है, अनम T20 स्क्वाड में हमेशा रही है और उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी किया और सना भी उसी टीम में रही है। और बाकी जहाँ अभी वन डेज में उन्होंने चेंज किया क्योंकि सना अवेलेबल नहीं थी, सो अनम को हम लोगों ने नया बॉल के लिए उनको गोल्डन चांस है, गेम में तो है गोल्डन चांस है जी, बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली। विन कॉम्बिनेशन मुतासिर हुआ है दोनों फॉर्मेट में, हैप्पी हो गया है और कुछ का कमबैक भी हुआ है, जी बिल्कुल। जो प्लेयर्स हमारे पास अवेलेबल थे उसके लिए हिसाब से बड़ा बेस्ट स्क्वाड हम लोगों ने सिलेक्ट किया है और जो आने वाली लड़कियां रूपशा, फातिमा सना, सादे इकबाल, उन्होंने काफ़ी, कायनात हफीज़ पहली दफ़ा सिलेक्ट हुई है तो मेरे ख्याल से उन्होंने काफ़ी, लास्ट जो रूपशा ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया बांग्लादेश सीरीज़ में और सादिया ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया और बाकी डोमेस्टिक लेवल में बड़ा अच्छा ये लोग परफॉर्म करते हुए आ रहे हैं। डेफिनेटली हम लोगों ने कोशिश यही है कि अच्छे कॉम्बिनेशन बनाए जिससे टीम जो है विनिंग कॉम्बिनेशन में उतरे।